सारा दिन पड़ता था नहीं पड़ता, लेकिन हम एक दिन का सफर मैं तो बस खाली जो बैठ के वो तो इंतजार करते कि कब सवारी मुझे निकले, कब सवारी मुझे निकले। तो पूरी पूरी फैमिली बैठती है या अलग अलग? आप बैठो, मैं बैठा, कोई और बैठा, है ना, ऐसे सारी चाहिए लड़के लड़कियां भी। क्या फिर आपके भाई के साथ आते हैं या और भी गाड़ी, अगर एक लड़की आपके बाद ड्रिंक लेती है तो मॉडल टाइप फ्रीडम दिया है तो वो बैठ के जाती है, लेकिन अगर उसके भाई हुआ तो भाई के साथ बैठती है पीछे। ये वायर अच्छा वाला लेकिन उधर तो मिलेगा अच्छा वाला, तो ज़्यादा नहीं है, कम से कम 6 तो ले लूँगा अच्छा। सस्ती है वहाँ पे, इधर 150 की, वहाँ 50-60 में की होगी। 10 से ज़्यादा होता है क्या करें, नहीं, 5 ले लेना, इकट्ठी तोड़ भी जो हो जाएगा। अभी 5 खत्म होने की बात है उसका, एक से कितना वो निकलता है। शुरू में तो टूटेंगी भी ना, वो तो फिर तरीके से क्या नहीं टूटती, वो जिधर जोर दे रहा उधर नहीं देना है, छोड़ना है इसको, फिर दोबारा इस साइड यहाँ बाहर बैठते बैठते थोड़ा सा टाइम लग गया। मैंने बहुत तोड़ी है। मैंने भी इधर बहुत तोड़े थे, कुछ नहीं निकला। ऐसे करो, फिर ऐसा करो क्या? एक इंफॉर्मेशन आईफोन 6s 128 GB अगर साफ कंडीशन में हो